सुना होगा आपने, क्या होगा अगर हम मून पर न्यूक गिरा दें? चलो देखते हैं। सोचो जरा, एक धमाका चांद को हिलाकर रख देगा। लेकिन रुकिए, चांद पर तो हवा नहीं है, तो जमीन वाले मशरूम बादल नहीं बनेंगे। उसकी जगह आप देखेंगे एक तेज रोशनी चांद की सतह को जगमगाती हुई। हवा ना होने से धमाका भी ऐसे नहीं फैलेगा। मलबा सीधा ऊपर अंतरिक्ष में उड़ेगा, जैसे कोई अजीब सा ब्रह्मांडीय आतिशबाजी हो। और रेडिएशन, वो तो बस अंतरिक्ष के खालीपन में उड़ जाएगा, लेकिन चांद की सतह पर एक बड़ा सा गड्ढा बन जाएगा, एक डरावना सा निशान। तो हाँ, ये सोचने में मजा आता है, लेकिन चलो चांद को ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है? और भी ऐसे गजब के साइंस के लिए उत्सुक हैं तो लाइक बटन दबाओ और सब्सक्राइब करो।